असली तानाशाही देखनी है तो नॉर्थ कोरिया के श्री किम जोंग उन से संपर्क करें। वैसे तो मुझे देखने में बड़े क्यूट लगते हैं, लेकिन उन्हें बड़ा खतरनाक काम किया है। नॉर्थ कोरिया में 30 सरकारी अधिकारियों को फांसी पे लटका दिया इन्होंने। क्यों? क्योंकि नॉर्थ कोरिया में बाढ़ आई हुई है और इस बाढ़ में अब तक 4000 से ज्यादा लोग मर गए हैं। तो जो सरकारी ऑफिशियल बाढ़ रोकने में नाकामयाब रहे, उनको फांसी पे लटका दिया। अगर इसका बहुत सॉफ्ट वर्जन रूल हमारे देश में लागू हो जाए, 6 महीने की सजा भी अगर सरकारी कर्मचारियों को हमारे देश में होने लगे गलती करने पर, तो आधे से ज्यादा सरकारी कर्मचारी जेलों में मिलेंगे।